हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो का मकसद आपका डाउट क्लियर करना है, आपका कन्फ्यूजन क्लियर करना है। क्योंकि स्कास्ट की तरफ से जो ये नोट्स आया है, ये क्या है? इसमें बताया गया है, क्या बताया गया है इसमें बताया गया है कि आपका असिस्टेंट कम टाइपिस्ट जो है उनका टाइप टेस्ट होने वाला है 26 नवंबर 2024 को ट्यूसडे के दिन रंगरेट श्रीनगर में आपका टेस्ट होने वाला है। और आपकी स्पीड जो है 30 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। अब कन्फ्यूजन यहाँ पर क्या है? जो नोटिफिकेशन नंबर 4 आप एडवर्टीजमेंट नंबर 4 ऑफ 2024 जो निकली थी, ये उन पोस्ट्स के लिए नहीं है। एडवर्टीजमेंट नंबर 4 ऑफ 2024 जो आई थी, ये उनके लिए नहीं है। अब ये किन के लिए है? ये जो यहाँ पर नाम मेंशन किए गए हैं, इन्हीं लोगों का ये टेस्ट होने वाला है। बाकी जिन्होंने एडवर्टीजमेंट नंबर 4 ऑफ 2024 का भरा था, उनका टाइपिंग टेस्ट कब होगा? अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्ज़ाम जब होगा 24 को, उसके बाद फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में इट्स एक्सपेक्टेड कि उनका एग्ज़ाम उसमें होने वाला है। अब ये है इन लोगों के लिए शाहजहां, नाज़की, नाहिदा रसूल, जाहिदा बशीर।